हेलो गाइस, वेलकम बैक टू दी चैनल। कैसे आप सब लोग? आई होप कि आप बढ़िया होंगे। और आ चुके हैं अभी हमारी बाइक जो है टैपेट सेट होने जा रहे हैं। तो बाइक के जो इंजन से साउंड आ रही थी वो चीज़ यानी कि आपको पता चला होगा मेरे अभी कुछ राइड करने पे। तो अभी भैया जो है बाइक पूरी ऊपर से पूरी ओपन करेंगे, हेड से उसका फिर काम होगा। यहाँ ऊपर से कहीं से हेड से ही काम होगा। तो यहाँ से कुछ साउंड आ रहा था। टैपेट सेट करने के बाद देखते हैं कि कितना क्या साउंड आता है। अगर आता है तो फिर उसके बाद चेक और किया जाएगा कि कैसा क्या प्रॉब्लम आ रहा है। तो वो सारी चीज़ के लिए है ना, आप वीडियो पे बने रहो कि मतलब इसको कैसे ठीक कराना है, तो वो ठीक कैसे होगा वो मैं बताता हूँ आगे। अच्छा, इतना भी अपना पार्ट खोलने का कोई दिक्कत तो नहीं रहती। तो मतलब इंसान बोलता है अरे खोल रही है। मेन तो इंजन के नीचे वायर भी चलता पड़ा और नहीं रहती है। सही से लग रहा है, है ना? सही है। तो फिर आवाज़ क्या कर रहा था? यही टाइमिंग चेंज थी, हो गई सही। सो गाइस, टाइमिंग चेन की आवाज़ अभी पता चली है कि वो थी। टैपेट अपने सही है। टैपेट नहीं तो इतने भी समझ में आ जाते, ढीले होते तो समझ में आ जाते ऐसे में, है ना? वो अलग ही हिलने लगते ऊपर नीचे हल्के हल्के से। मतलब टाइमिंग चेन ढीली हो गई थी। अभी अपन अच्छा एक बार मतलब चालू करके देखेंगे, चेक करेंगे तो उसका समझ में आएगा, है ना? तो गाइस अभी चालू करके चेक करके देखेंगे, उसके बाद हम बताएंगे आगे। तो पैक करते हैं गाड़ी को, उसके बाद आपको बताते हैं कि क्या है। तो अगर चली जाती आवाज़ तो मैं फाइनली उस चीज़ का ये बताऊंगा कि टाइमिंग चेन की आवाज़ थी, कि फ़ाइनल क्या हो रहा है इधर पे। फाइनल प्रोसीजर मैं आपको दिखा देता हूँ, अभी रुक के वेट। तो गाइस अभी थोड़ा सा साउंड कम हो गया है। टैबलेट की आवाज़ नहीं थी, टाइमिंग चेन की जो आवाज़ आ रही थी वो चली गई है, तब हो गई है बढ़िया से। ये देखो अब सुनाई दे रही होगी। ये तो मेरा साइलेंसर है जो इतना तेज़ हल्ला करता रहता है, बाकी बढ़िया हो गई है अभी।
तो अब गाड़ी उतरेगी नीचे। अब इसके बाद आएगी जो दूसरी वीडियो, उसमें यानी कि आपको पता चलेगा कि परफॉर्मेंस क्या आई है गाड़ी की अभी इतने होने के बाद। तो अभी हम वीडियोस को यहीं पे करते हैं एंड पे, और इसके बाद आपको हम दिखाएंगे कि कैसा क्या रहेगा। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट ब्लॉग पे। अभी भैया टेस्ट करने गए हैं, थोड़ा सा टेस्ट करके आते हैं, फिर उसके बाद मिलेंगे हम नेक्स्ट ब्लॉग पे परफॉर्मेंस के साथ। तो ऐसे ही आप हमारे साथ बने रहें वीडियो पे, और सब्सक्राइब करना मत भूलना गाइस।